Hello everyone. So we are studying the chapter 7, which is operators, expressions and control structures. Okay, so we are going through the operators. Okay, we have already have one lecture on that. Today is the second chapter of the topic operators. Okay, or so let's start. One second. So, operators we have studied. So, now we are studying the expressions. Okay, so operator is completed. Basically, in the expressions only we will study about the operator precedence and all these things. Khushi Shekhawat is also trying to connect. Okay, so basically we will see the more about operators in the expression topic. Okay, so we start the expressions and their types. So what is an expression? So what is an expression? So expression is basically like you have seen in your mathematical equations. Okay, so in your 9th or 10th class, if you have studied mathematics, so there are basically equations in mathematics. So you can consider an equation like that. Okay, so an equation is basically a mathematical. So an expression is basically mathematical equations, like you have studied in your 9th 10th class. So suppose x equal to 5, and then you can write x, y is equal to x plus 10, then multiplied by 2. So all these things are basically expressions. Okay. So let us see the examples of expressions and the types of expressions. So basically an expression consists of operators. So we have operators and then we have operands. So basically an expression is consist of only two things. One are operators and the other is operands. So operators are basically plus, minus, multiplication, division, and there are so many operators. Okay, so we will study about that. Okay, yeah, later in this topic we will study about the many types of operators. And then we have operands. So operands are basically of two types. One is an integer operand and another is our string operand. Or operands jo hai aapke basically categorized in two categories. Theek hai, ek to hota hai aapka constant aur ek hota hai aapka variable. So you can see that operands are basically two types. One is your constant and another is your variable. So constants can also be categorized in one or more categories, like integer and then floating point and then character. Okay, so constants and variables are both equally categorized like in character, and then one we have integer, and then we can also have float and double. So basically these all are constants. Okay, constants kya hoga, character constants kya hoga, ye aapka character constant ho gaya, integer constant ye wala ho gaya, floating point constant aise ho gaya. So similarly we can also have variables of these constant types. Theek hai, jo aap constant hai unke aap variables bhi bana ke sakte ho. Theek hai, so basically we have operators and we have operands. Operators are like this, plus, minus, multiplication, division, and there are so many operators. Okay, operands are basically categorized in two categories. One is your constant and another is your variable. Constants you know, like it is a character constant, integer constant and floating point constant. Similarly we have variables also. Okay, so now let us see types of expressions and let us see there how they evaluate. Okay, so the first thing is the constant expression. So dekho constant expression kya hota hai, to first hai aapki book mein hi आपका जो है वो दे रखा है कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन. कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन ओके. सो व्हाट इज एन कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन? सो कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन इज अ वन विच हैज ऑल इट्स ऑपरेंड्स आर कॉन्स्टेंट. ठीक है, जितने भी सारे जो इसके ऑपरेंड्स होंगे ना वो सब कॉन्स्टेंट होंगे, कोई भी ऑपरेंड आपका वेरिएबल नहीं होगा. ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे आपका कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन. जैसे सपोज 2 प्लस 3 मल्टीप्लाइड बाय 5 और माइनस 7. ठीक है, सो बेसिकली इट इज एन कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन बिकॉज ऑल द ऑपरेंड्स हियर आर कॉन्स्टेंट. ठीक है, ऑपरेटर्स होते हैं, ऑपरेंड्स होते हैं ना. ऑपरेटर्स तो आपका प्लस, मल्टीप्लीकेशन, माइनस, ये हो गया. ऑपरेंड्स क्या है आपके? 2, 3, 5, 7, ये सारे आपके ऑपरेंड्स हैं.
तो इसमें जितने भी सारे ऑपरेंड्स हैं वो सब जो हैं आपके कांस्टेंट है ना, एक भी वेरिएबल नहीं है. सो बेसिकली दिस एक्सप्रेशन इज कॉल्ड अ कांस्टेंट एक्सप्रेशन. ओके या सो एवरीथिंग इज रिटन इन द बुक. ओके सो डोंट वरी अबाउट दैट. यू बेसिकली आई प्रोबेबली हैव सेड यू दैट मेक नोट्स फ्रॉम द बुक है ना. चैप्टर सिक्स के चार पाँच पन्ने जितने भी हैं उन सबको कॉपी में नोट डाउन कर लो, और चैप्टर सेवन में भी दो तीन पेज हैं उनको भी कॉपी में नोट डाउन कर लेना. ठीक है, बुक में लिखा हुआ है सारा कुछ, इसमें से आप अभी नोट जितना कर सकते हो कर लो, बाकी बुक में से फेयर कॉपी में आपके सारे लिख लेना. तीन चार ही पन्ने हैं इसमें है ना, ओनली 3-4 पेजेस आर इन दिस चैप्टर, सो यू नीड नॉट टू वरी, जस्ट नोट दैट डाउन. ठीक है, बुक में से जो है नोट डाउन कर लेना अपना, यहाँ फटाफट अभी समझने पर ध्यान दो. ठीक है, और अगर कुछ लिख पा रहे हो थोड़ा बहुत कि हाँ भाई ये मैं लिख पा रहा हूँ तो लिख लो. ठीक है, अदरवाइज सब कुछ बुक में लिखा हुआ ही है. अगर मैं कुछ अलग से बताऊंगा तो मैं बोल दूंगा ये बुक में नहीं है ना, इसको नोट डाउन कर लो. तो देखो, एक तो हो गया आपका कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन ना, दूसरा जो है आपका क्या होता है, बस बहुत सारे कैटेगरीज बना दी गई ना, इनका कोई मीनिंग नहीं है लेकिन फिर भी चलो बुक में दे रखा है तो पढ़ लेते हैं. एक आपका इंटीग्रल एक्सप्रेशन, ठीक है, इंटीग्रल एक्सप्रेशन. इंटीग्रल एक्सप्रेशन इज अ वन जिसकी जो फाइनल वैल्यू आएगी वो एक इंटीजर होनी चाहिए. ठीक है, फाइनल वैल्यू जो है आपकी इंटीग्रल ही लिख रखा है. हाँ ठीक है, इंटीग्रल एक्सप्रेशन वो है जिसकी जो फाइनल वैल्यू है वो इंटीजर आएगी. ठीक है, जो एक्सप्रेशन है उसकी क्या होता है, फाइनली एक एक्सप्रेशन की कोई ना कोई वैल्यू आती है ना. सो फाइनली एन एक्सप्रेशन रिजल्ट्स टू अ सिंगल वैल्यू. ठीक है, जो भी आपका एक्सप्रेशन है उसकी लास्ट में एक सिंगल वैल्यू आ जाती है. ठीक है, तो अगर वो वैल्यू आपकी इंटीजर आती है तो आपका जो एक्सप्रेशन है उसको हम इंटीग्रल एक्सप्रेशन बोल देते हैं. ठीक है, जैसे कि आप एग्जाम्पल देख सकते हो कि मैंने कहा 2 + 3 × 5. ठीक है, ये जो है आपका एक इंटीग्रल एक्सप्रेशन है ना, क्योंकि देखो इसकी वैल्यू क्या आएगी, 5 × 3 = 15 + 2 = 17. ठीक है, ये भी जो है आपका एक इंटीग्रल एक्सप्रेशन है. अगर मैंने इसे कहा कि 5 / 2 तो देखो इसकी वैल्यू क्या आएगी, 2 आएगी, और 2/5 कितना होता है आपका 2.5. ठीक है, लेकिन अगर आप टाइप कास्ट नहीं करोगे तो यहाँ पर क्या होता है, 2 + 2 हो जाएगा. अगर आप टाइप कास्ट नहीं कर रहे हो तो आंसर जो है आपका 2 + 2 जो है 4 आता है. ठीक है, आपका आंसर 4 आएगा, और अगर आप टाइप कास्ट कर दोगे तो आपका आंसर आएगा 4.5. ठीक है, तो बेसिकली 2 + 5/2 विल रिजल्ट इनटू 4. अगर आप 2 + 5/2 को इवेल्युएट करोगे तो आपका जो आंसर है 4 आएगा, 4.5 नहीं आएगा. ठीक है, 4.5 कब आएगा, जब आप यहाँ पर टाइप कास्टिंग यूज करोगे. ठीक है, तो मैं लिख देता हूँ, सपोज 2 + 5/2 बेसिकली जो इसका आंसर आएगा वो 4 आएगा, बट इफ यू यूज 2 + float 5 एंड देन डिवाइडेड बाय 2 द आंसर विल बी 2.5. ठीक है, सो बेसिकली दिस इज योर इंटीग्रल एक्सप्रेशन. ठीक है, और ये जो है आपका फ्लोटिंग एक्सप्रेशन हो जाएगा, क्योंकि इसकी जो रिजल्ट है वो आपका फ्लोटिंग में आ गया, तो ये जो है इसको फ्लोटी बोलते हैं. हाँ, ये आपका फ्लोट एक्सप्रेशन हो जाएगा, ये आपका इंटीजर एक्सप्रेशन, या इंटीग्रल बोल दो या इंटीजर बोल दो ना, इंटीजर एक्सप्रेशन हो जाएगा. ये आपका इंटीजर एक्सप्रेशन हो गया, ये आपका फ्लोटिंग. ठीक है, क्योंकि इसका आंसर जो आ रहा है वो इंटर आ रहा है, इसका आंसर जो आ रहा है फ्लोटिंग पॉइंट आ रहा है. ठीक है, ये जो है क्लियर होना चाहिए. अब ये जो है ये नोट डाउन कर लिया करो. ठीक, तो थोड़ा थोड़ा जितना भी नोट डाउन कर सकते हो ना वो कर लिया करो, क्योंकि बहुत सारी चीजें मैं अलग ही बताता हूँ वैसे जो बुक में नहीं होती है ना, तो बहुत सारी चीजें तो मैं अलग ही बताता हूँ जो बुक में नहीं होती, तो इसलिए जितना भी हो सके उतना नोट डाउन कर लिया करो. ठीक है, और बुक अगर आपके पास है तो बहुत अच्छा है ना, बुक अगर आपके पास है तो आप देख सकते हो कि हाँ ये चीज जो है बुक में नहीं है, तो ये मैं नोट डाउन कर लेता हूँ, फिर बाद में जो है बाकी सारा बुक में से कर लूंगा ना. तो देखते हुए चलो कि अगर ये चीज है, ये चीज मैंने बुक में लिखी हुई नहीं है और ये चीज सर बता रहे हैं, तो चलो इसको नोट डाउन कर लेता हूँ, बाकी बाकी जो चीजें वो सर सर बुक में से ही बता रहे हैं तो चलो उसको छोड़ दो ना. तो बुक को अगर साथ में लेकर चलोगे तो ठीक है ना, नोट्स बनाने में है फायदा, नहीं तो फिर ये है कि टाइम कंज्यूमिंग बहुत हो जाता है. ठीक है, तो ये आपका इंटीग्रल एक्सप्रेशन हो गया, आपका फ्लोटिंग पॉइंट एक्सप्रेशन हो गया. ठीक है, फ्लोट एक्सप्रेशन हो गया. ठीक है, देखो और देखो इसमें क्या क्या है, देखो और इसके एग्जाम्पल देखते हैं. एक तो यही हो गया इसका एग्जाम्पल, और क्या है. अब इसमें जरूरी नहीं है कि आप कॉन्स्टेंट ही यूज करो, वेरिएबल्स भी यूज कर सकते हो. यू कैन ऑल्सो राइट दैट कि x + y × 5. ठीक है, अगर आपके x और y इंटीजर है तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, इंटीजर ही आएगी कोई, तो इसका ये भी क्या हो गया आपका इंटीजर एक्सप्रेशन हो गया. देखो कितना लेट लेट आते हैं लोग. ठीक है, अगर x और y फ्लोट है तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, फ्लोट आएगी, तो आंसर आपका एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, फ्लोट एक्सप्रेशन हो जाएगा ना. तो अगर x y इंटीजर है तो आपका इंटीजर रिजल्ट आएगा, तो इंटीजर एक्सप्रेशन हो गया. x y फ्लोट है तो फ्लोट आएगा आंसर आपका, फ्लोट एक्सप्रेशन हो गया. ठीक है, तो ये चीज होती है. ठीक है, और क्या क्या है या अब देखो इसमें एक और चीज है कि ये मेरे को बताओ कि मैंने करा कि x + आपका a करा ना,
ये मैंने करा, कोई स्टेटमेंट लिखा वाई इज इक्वल टू, या फिर एक्स प्लस ए लिख दिया, वाई इज इक्वल टू एक्स प्लस ए, ठीक है। अगर एक्स और वाई आपके इंटीजर हैं, एक्स और वाई दोनों जो हैं आपके इंटीजर हैं, तो ये कौन सा एक्सप्रेशन है, ठीक है। तो ये एक्सप्रेशन भी जो होता है आपका इंटीजर एक्सप्रेशन ही होता है, ठीक है। बिकॉज इफ यू रिकॉल, हमने जो है लास्ट टॉपिक हमारा सिक्स चैप्टर में पढ़ा था कि इंटीजर वाइडनिंग एक चीज होती है ना, इंटीजर वाइडनिंग के बारे में हमने पढ़ा था। उसमें क्या होता था कि जो भी आपके ऑपरेटर्स यूज होते हैं ना, बेसिकली प्लस माइनस वगैरह, इन सब में क्या होता है अर्थमेटिक्स में, कि आपके जो भी आप यूज कर रहे हो ऑपरेंड्स, वो फाइनली जो है इंटीजर में प्रमोट हो जाते हैं ना। फाइनली क्या होता है, इंटीजर में प्रमोट हो जाते हैं। देखो कि अगर मेरे पास ऐसा कुछ लिखा हुआ है ए और प्लस बी, है ना, तो ये कैसे ऐड होगा। अगर इसकी वैल्यू मैं कोई ले लेता हूँ एक्स के अंदर, तो ये बिल्कुल परफेक्टली करेक्ट है ना। एक्स इक्वल टू ए प्लस बी अगर मैं करूंगा तो एग्जैक्टली करेक्ट है। अब आप सोचोगे सर दो कैरेक्टर्स कैसे ऐड होंगे ना, स्ट्रिंग होते तो बेसिकली सी में, सी प्लस प्लस में तो ये सब है भी नहीं, है ना, ऐड करने का। तो देखो अगर ये दो कैरेक्टर हैं तो ऐड होकर क्या आएगा, ना ऐड तो कुछ हो नहीं सकता। तो बेसिकली हमने यही बात करी थी, जो इंटीजर वाइडनिंग जो रूल पढ़ा था ना हमने, इंटीजर वाइडनिंग रूल, उसमें यही था कि जो अगर आपके जो इस तरह के एक्सप्रेशन होते हैं उसमें सारी जो डेटा टाइप्स है आपकी, फाइनली दे कन्वर्ट इंटू एन इंटीजर, वो हमेशा एक इंटीजर में कन्वर्ट हो जाती है। तो ए जो है वो इंटीजर में कन्वर्ट हो जाता है ना, इसकी आस्की वैल्यू यूज में होती है, ठीक है। एक आस्की वैल्यू होती है वो यूज में आती है, ठीक है। तो आस्की वैल्यू यूज में आती है तो इसमें क्या होता है, इसकी आस्की वैल्यू क्या होती है, शायद 97 होती है इसकी आस्की वैल्यू ना, 65 कैपिटल की होती है, तो इसकी जो है 97 होती है, और इसकी जो है आस्की वैल्यू 98 होती है। तो ये जो है आपका आंसर आ जाएगा, तो 8 और 7 कितना हो गया, ये 18 हो गया, ये आपका 15 हो गया ना। तो आंसर कितना आ जाएगा, 5195 आ गया, ठीक है आपका। तो 195 जो है एक्स की वैल्यू जो है आपकी 195 हो जाएगी, इस तरह से होता है ये, ठीक है। तो इस तरह से होता है, जो आपके कैरेक्टर हैं वो क्या होते हैं, प्रमोट हो जाते हैं इंटीजर्स में ना। तो कैरेक्टर की आस्की वैल्यू यूज में हो जाती है और वो प्रमोट हो जाते हैं इंटीजर्स के अंदर। तो बेसिकली ये आपने लिया तो था कैरेक्टर प्लस कैरेक्टर, प्रमोट हो गए इंटीजर्स में, इंटीजर प्लस इंटीजर, इसी को ही बोलते हैं इंटीजर वाइडनिंग रूल्स, है ना, जो हमने पढ़ा था। तो इस तरह से ये वैल्यू होता है 195 आ जाता है। तो जो ये आपका एक्सप्रेशन है y इक्वल टू एक्स प्लस वाई, ये वाला जो एक्सप्रेशन है वो कौन सा एक्सप्रेशन, वो भी आपका क्या है, एक इंटीजर एक्सप्रेशन ही है ना। कैरेक्टर एक्सप्रेशन टाइप का कुछ ही नहीं होता ना, कैरेक्टर एक्सप्रेशन टाइप का कुछ भी नहीं होता, क्योंकि कैरेक्टर्स वगैरह फाइनली प्रमोट होकर इंटीजर में आ जाते हैं, और जो एक्सप्रेशन होता है या तो आपका इंटीजर में बनेगा या फ्लोट में बनेगा ना, ऐसे बनता है। कैरेक्टर में, शॉर्ट, इंटीजर, इन सब में एक्सप्रेशन नहीं बनते, वो फाइनली इंटीजर में प्रमोट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो है आपका इंटीजर एक्सप्रेशन होगा, कैरेक्टर एक्सप्रेशन नहीं होगा, ठीक है। चलो तो इंटीजर एक्सप्रेशन हो गया आपका, और जो है आपका क्या हो जाएगा, अब ये देखो ये वाला एक एग्जांपल दे रखा है बुक में, x इक्वल टू आई एन टी 77.5। अब देखो ये भी क्या है, इसका जो रिजल्ट आएगा एक इंटीजर ही आएगा ना, इसका रिजल्ट क्या आएगा, 7 आएगा ना इसका रिजल्ट। अब ये क्या है आपका, इंटीजर एक्सप्रेशन हो गया, क्योंकि इसका जो रिजल्ट है वो इंटीजर आ गया, तो ये आपका क्या होगा, इंटीजर एक्सप्रेशन बोल दिया ना। आप सोचोगे सर फ्लोट यूज करा हुआ है 7.5, लेकिन इसकी फाइनल वैल्यू तो इंटीजर ही आ रही है ना, क्योंकि आपने इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया, आपने क्या करा, इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया, तो इसलिए जो है आपका ये आ गया, ठीक है। अब देखो इसमें मैं एक और चीज बताऊं आपको, देखो अगर मैंने लिखा कि x इज इक्वल टू 2.5 प्लस पॉइंट प्लस 1.5, तो ये कौन सा एक्सप्रेशन है, 2.5 प्लस 1.5, x इज इक्वल टू 2.5 प्लस 1.5 ये मैंने करा, तो ये कौन सा एक्सप्रेशन है, या केवल इसी की ही बात करो ना, एक्सप्रेशन तो केवल यही है, पूरा असाइनमेंट वगैरह तो हम यूज में नहीं ले रहे, ये केवल कौन सा एक्सप्रेशन है, ये फ्लोटिंग पॉइंट फ्लोट एक्सप्रेशन है या फिर इंटीजर एक्सप्रेशन, है ना। अब देखो इसकी फाइनल वैल्यू क्या आएगी, फाइनल वैल्यू आएगी इसकी 4, तो आप ये कहोगे कि ये इंटीजर एक्सप्रेशन नहीं, लेकिन फाइनल वैल्यू 4 नहीं आएगी, फाइनल वैल्यू आएगी 4.0, तो ये आपका फ्लोट एक्सप्रेशन हो जाएगा ना। आप देखोगे 2.5 प्लस 1.5 कितना हो गया, 4 हो गया ना, तो आपको क्या लगेगा सर 4 तो इंटीजर हो गया, तो इसका मतलब ये इंटीजर एक्सप्रेशन हो गया, लेकिन नहीं, क्योंकि इसकी फाइनल वैल्यू 4 नहीं आएगी, इसकी फाइनल वैल्यू आएगी 4.0, जो कि एक फ्लोट है, तो आपका क्या हो गया, ये एक फ्लोट एक्सप्रेशन हो गया, ठीक है। तो इस तरह से, ठीक है। अब देखो ये हो ही गए सारे आपके। अब देखो पॉइंटर एक्सप्रेशन क्या होते हैं ना, पॉइंटर्स आपने पढ़े होंगे, पॉइंटर अर्थमेटिक भी होती है एक बहुत बड़ी चीज, इंटीजर हो गया आपका, फ्लोट हो गया ना, ऐसे बहुत सारे हैं ना, तो सब बुक में लिखे हुए हैं। अब कौन सा है हमारे पास, पॉइंटर एक्सप्रेशन है,
देखो पॉइंटर एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, वो एक्सप्रेशंस जिनमें पॉइंटर्स का यूज होता है ना, जिसमें अगर आप जितने भी ऑपरेशन है, अगर कोई सा भी आपका एक ऑपरेटर, आपका जो ऑपरेंड आ गया, अगर कोई सा भी वन ऑफ द ऑपरेंड इज ए पॉइंटर बेसिकली, सो नाउ योर एक्सप्रेशन बिकम्स अ पॉइंटर एक्सप्रेशन लाइक दैट। सपोज इफ पी इज अ पॉइंटर एंड इफ यू राइट पी प्लस टू, टू इज एन इंटीजर बट बिकॉज पी इज योअर पॉइंटर सो द फाइनल विल ऑल्सो बी अ पॉइंटर ना। फाइनल जो वैल्यू आएगी, पी क्या होल्ड करते हैं, पी की जो वैल्यू क्या होती है, पी की जो वैल्यू होती है वो एड्रेस होती है ना। पॉइंटर्स ये ही तो होते हैं जिनकी जो वैल्यूज होती है वो एड्रेस होती है। तो आपका अगर किसी भी एड्रेस में अगर आप प्लस टू करोगे तो फाइनल जो वैल्यू आएगी वो भी एक एड्रेस ही होगी, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं आपका पॉइंटर एक्सप्रेशन। ठीक है, तो अगर पी कोई पॉइंटर है, पी प्लस टू करेंगे तो आपका क्या आएगा, एक फाइनल एड्रेस ही आएगा। एड्रेस होगा तो वो भी क्या है, क्योंकि वो भी एक एड्रेस है, तो ये जो है आपका एक पॉइंटर एक्सप्रेशन हो जाता है। ठीक है, देखो अभी इसको थोड़ा सा आपको, मुझे पता है कि आपको ये पता नहीं होगा पी प्लस टू का एक्चुअल में रिजल्ट क्या होता है, इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं ना। पी प्लस टू एग्जैक्टली क्या होता है, आपको लग रहा होगा कि उसमें दो ऐड हो जाता है, लेकिन दो ऐड नहीं होता है ना। पी प्लस टू देखो कैसे काम करता है, ये थोड़ा सा देख लो कि अगर देखो ये मेरे पास जो है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी है ना। ठीक है, ये हमारे पास रैम है। अगर मैंने कोई वेरिएबल लिया इंटीजर आपका एक्स इज इक्वल टू फाइव, ठीक है, ये मैंने एक वेरिएबल लिया, सपोज वो वेरिएबल यहाँ कहीं स्टोर है ना, और इसका आपका एड्रेस है आपका 100 है, क्योंकि जो आपके इंटीजर्स होते हैं वो 4 बाइट लेते हैं जनरली ना। चलो बुक में 2 बाइट्स लेकर करा हुआ है तो हम इसको 2 बाइट्स ले लेते हैं। ठीक है, तो जो आपके जो नेक्स्ट जो आपका इंटीजर अगर स्टोर होगा तो वो किस पे होगा, 104 पर होगा, क्योंकि जो इंटीजर 2 बाइट्स लेते हैं ना तो वो दो दो बाइट ऑक्यूपाई करते चले जाएंगे। तो जी 100 पर अगर कोई इंटीजर है तो 102 पर जो है 5 आ जाएगा, इस तरह से दो दो बाइट जो है वो ऑक्यूपाई करते चले जाएंगे हर इंटीजर। ठीक है, तो एड्रेस जो है देखो इसका एड्रेस कुछ भी हो सकता है, ये तो 101 भी हो सकता है ना, और ये 101100 भी हो सकता है। ठीक है, लेकिन जो नेक्स्ट एड्रेस स्टार्ट होगा 104 से ही स्टार्ट होगा। ठीक है, क्योंकि 2 बाइट इसने ले लिया है ना 102, ये क्या है एड्रेस। एड्रेस क्या होता है कि हर बाइट का एक एड्रेस होता है ना। कुछ स्टूडेंट्स जो अभी नए आए होंगे उनको नहीं पता होगा, ये सब चीजें मैं बता चुका हूँ कि आपका हर बाइट का एक एड्रेस होता है ना, हर बाइट जो होती है उसका एक एड्रेस होता है। तो बाइट्स कैसे होती है, 100 हो गई, 101 हो गई, 102 हो गई, 103 हो गई, इस तरह से आपकी बाइट्स चलती है और हर बाइट का एक एड्रेस होता है ना। तो हर बाइट के, जैसे ये जितनी सारी बाइट है इन सबके ये एड्रेस है। अगर मैंने कहीं पर भी इंटीजर स्टोर कर दिया और अगर इंटीजर 2 बाइट में स्टोर होता है तो अगला जो आपका जो एड्रेस अवेलेबल होगा किसी भी अलग कोई वेरिएबल स्टोर करने के लिए वो 104 होगा। क्यों, क्योंकि देखो 102 यहाँ पर आ गया, और अगर ये 103 है आपका हर बाइट का एड्रेस है, ये 104 है, ये 105 है, तो देखो 2 अगर इंटीजर 2 बाइट लेता है तो 5 जो है यहाँ पर स्टोर होगा पूरे में इस तरह से। ठीक है, ये दोनों बाइट में 5 जो है स्टोर होता है। ठीक है, तो आपका जो अगला अवेलेबल एड्रेस होगा 104 होगा। अगर जैसे आपकी इंटीजर की साइज आपकी अगर 4 बाइट है ना, अगर आपकी इंटीजर की साइज 4 बाइट है, 106, 107 और 108 है ना, अगर आपकी इंटीजर की साइज 4 बाइट है और अगर आपने कोई इंटीजर स्टोर करा मान लो 7, तो 1, 2, 3, 4, तो ये 7 की 7 बाइट्स में जो है आप 4 बाइट्स में 7 स्टोर होगा इस तरह से। ठीक है, यहाँ पूरा 7 स्टोर होगा। तो आपका जो अगला वेरिएबल स्टोर होगा वो 108 पर स्टोर होगा। ठीक है, अगला वेरिएबल आपका 108 पर स्टोर होगा। ठीक है, इस तरह से जो है आपके चलते हैं। ठीक है, ये पहले हमने बहुत डिटेल में बात करी हुई है इन सब चीजों के बारे में। ठीक है, तो देखो, तो अब देखो पॉइंटर्स क्या होता है, पॉइंटर उसी का एड्रेस रखता है। तो हम 2 बाइट को ही लेकर चलते हैं ना, कि मान लेते हैं 2 ही बाइट है हमारा इंटीजर का एड्रेस। ठीक है, तो देखो, तो ये जो है मेरा 102 पर अगर ये स्टोर हुआ तो देखो एक्स का एड्रेस क्या होगा, एक्स का एड्रेस होगा 102, जहां से वो स्टार्ट होता है। ठीक है, जो स्टार्टिंग एड्रेस होता है ना वो ही उसका एड्रेस होगा। तो एक्स का जो एड्रेस अगर आएगा तो एक्स का जो एड्रेस होता है वो होगा 102, ये आपका एड्रेस ऑफ एक्स है ना। तो देखो अगला अगर मैंने कोई स्टोर करा वेरिएबल तो वो यहां स्टोर होगा 104 पर, क्योंकि 2 बाइट इसी ने ले ली। अब सपोज मैंने एक पॉइंटर लिया आपका इंटीजर पॉइंटर, मैंने लिया पी, और वो जो है पॉइंटर एक्स का एड्रेस रखता है m%x। ठीक है, तो जो देखो पी की वैल्यू क्या आ जाएगी, पी की वैल्यू आ जाएगी 102 है ना। पी की वैल्यू आप प्रिंट करोगे तो पी की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, 102 आ जाएगी। अब देखो, अब अगर आप ऐसा करते हो ना, पी इज इक्वल टू पी प्लस वन, पी इज इक्वल टू पी प्लस वन करोगे ना, तो आपका आंसर 103 नहीं आएगा, आपका आंसर आएगा 104। ठीक है, अगर आपने P में 1 ऐड करा तो जितनी आपकी इंटीजर की बाइट्स है ना वो उतनी ऐड हो जाती है इसमें। ठीक है, तो अगर P जो है आपका 102 था, अगर इसमें आपने 1 ऐड करा तो आपका जो P है अब 104 हो जाएगा, 103 नहीं होगा।
पी जो है एक इंटीजर का एड्रेस रखता है ना, इंटीजर का एड्रेस रखता है, तो उतनी ही बाइट्स उसमें ऐड होती चली जाती है, ठीक है। तो ये ही कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है इसका। तो ये सारी चीज़ें हैं पॉइंटर्स में, आपने शायद 11th क्लास में पढ़ी होगी, 12th में भी इतनी सारी है नहीं, तो बस ये ध्यान में रखो कि आपका जो है दूसरा एड्रेस क्या आ जाएगा, 104 आएगा, क्योंकि इंटीजर जो है आपका 2 बाइट्स स्टोर करके रख रहा है, ठीक है। तो अगर इस पी को अगर मैं अब प्रिंट कराऊंगा ना यहाँ पर, तो अगर पहले प्रिंट कराता तो 102 प्रिंट होता, अब प्रिंट कराऊंगा तो 104 प्रिंट होगा, 103 प्रिंट नहीं होगा, ठीक है। इस तरह से जो है ये स्टोर होते हैं, ठीक है, बस इतना ही है इसमें। तो देखो फाइनली आपने देखा कि जो इसका रिजल्ट है, इस एक्सप्रेशन का रिजल्ट क्या आता है, एक पॉइंटर एड्रेस ही आ जाता है, 102 में 1 जोड़ा तो दूसरा एड्रेस आ गया 104, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं पॉइंटर एक्सप्रेशन, ठीक है। और ये जो चीज होती है ना, ये होती है पॉइंटर अर्थमैटिक, है ना, पॉइंटर में प्लस करना किसी भी वैल्यू को ना। तो जब भी आप किसी भी पॉइंटर में कोई वैल्यू ऐड करते हो ना, या आप ऐसे समझ सकते हो कि अगर किसी भी एड्रेस में अगर आप कोई इंटीजर ऐड करते हो, तो आपका सिंपल एडिशन नहीं होता है, वो देखते हैं कि इंटीजर आपका जो पॉइंटर है वो किस डेटा टाइप को रख रहा है, फिर उतने नंबर उसमें ऐड हो जाते हैं, ठीक है। हाँ, पी प्लस टू करेंगे तो आपका 106 आ जाएगा, लेकिन ये सब चीजें है ना डिपेंड करती है कि आपकी डेटा टाइप कौन सी है ना उस पर। अगर जैसे आपने कैरेक्टर रखा हुआ है तो फिर वो 13 आएगा ना, फ्लोट रखा हुआ है तो चार चार का एडिशन हो जाता है, ठीक है। जनरली हम एरे में यूज लेते हैं ना, एरे में सिमिलर डेटा टाइप से स्टोर होती है ना, तो वो इसी तरह से चलता है। तो आप फोर, अगर आपकी इंटीजर की साइज 4 बाइट है, तो 106 उसका नेक्स्ट एड्रेस हो जाएगा, पी प्लस वन करते ही पी की वैल्यू 106 हो जाएगी, ठीक है, ऐसे होता है। चलो तो ये आपका हो गया पॉइंटर एक्सप्रेशंस की, पॉइंटर एक्सप्रेशंस आपके क्या होते हैं ना। अब उसके बाद देखो आपके क्या रिलेशनल ऑपरेशंस क्या, रिलेशनल एक्सप्रेशंस क्या होते हैं। तो जैसे कि ऑपरेटर्स बहुत टाइप के होते हैं ना, अभी हम देखेंगे ऑपरेटर्स के बारे में, टेबल्स दे रखी है बहुत कि ऑपरेटर्स जो है अलग अलग टाइप के होते हैं। तो एक टाइप होगा आपका रिलेशनल टाइप का, कि ग्रेटर देन वाला साइन हो गया, लेस देन वाला हो गया, ग्रेटर देन इक्वल टू हो गया, लेस देन इक्वल टू हो गया, या इक्वल टू हो गया, या नॉट इक्वल टू हो गया, ये सब आपके क्या है रिलेशनल ऑपरेटर्स होते हैं ना। ग्रेटर देन, लेस देन, ग्रेटर देन इक्वल टू, लेस देन इक्वल टू, इक्वल टू, इक्वल टू, ये सब रिलेशनल है। अगर आपने ये यूज करा हुआ है तो वो जो आपका एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, आपका रिलेशनल एक्सप्रेशन हो जाएगा। जैसे आपने कहा कि एक्स इज ग्रेटर देन टू, तो ये एक्सप्रेशन आपका क्या है रिलेशनल एक्सप्रेशन हो गया, ठीक है। ऑपरेटर्स पे डिसाइड हो गया कि कौन सा आपने ऑपरेटर्स यूज करा हुआ है। इसका रिजल्ट क्या आता है हमेशा, इसका रिजल्ट या तो ट्रू आएगा या फॉल्स आएगा, हाँ या तो बड़ा होगा या नहीं होगा, बड़ा है तो ट्रू आ गया, नहीं तो फॉल्स आ जाएगा ना। रिलेशन का तो यही हो ना, यही तो पूछ रहे, या तो अगर बराबर बराबर है जब तो ट्रू है, नहीं है तो फॉल्स है, सबके केस में ऐसा ही है। ये जो है आपका रिलेशनल एक्सप्रेशंस हो गए, ठीक है। अब देखो लॉजिकल एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, कि यही रिलेशनल एक्सप्रेशंस पर आप दो रिलेशनल एक्सप्रेशन को एक साथ यूज कर लेते हो और उनके बीच में आप लॉजिकल ऐसे एक्सप्रेशन लगा देते हो ना, एक्स इज ग्रेटर देन टू बट एक्स इज आपका लेस देन 5, है ना। ये आपका एक क्या हो गया रिलेशनल एक्सप्रेशन हो गया, ये भी आपका रिलेशनल एक्सप्रेशन हो गया, लेकिन ये पूरा जो है आपका क्या हो गया एक लॉजिकल एक्सप्रेशन, क्योंकि ये आपने एक लॉजिकल ऑपरेटर यूज करा हुआ है, ठीक है। ये आपका एक लॉजिकल ऑपरेटर है, तो ये आपका क्या हो गया लॉजिकल एक्सप्रेशन हो गया ना। तो लॉजिकल एक्सप्रेशन में भी क्या होता है, जो रिजल्ट आता है वो बुलियन ही आता है ना, ट्रू और फॉल्स को हम क्या बोलते हैं बुलियन। तो ये अगर ट्रू है और ये ट्रू है, तब जो है आपका ट्रू एंड ट्रू क्या हो जाता है ट्रू, तो वो एक अलग चीज हो गई कि कैसे ये ऑपरेटर्स काम करते हैं ना। बेसिकली ये ऑपरेटर्स क्या हो गया आपका एंड ऑपरेटर हो गया, इसी तरह से आपका एक और ऑपरेटर होता है ना, तो ये जो है आपके लॉजिकल ऑपरेटर्स होते हैं, ठीक है। अभी टेबल आएगी उसमें दे रखे हैं सारे कि एंड ऑपरेटर है, और ऑपरेटर है, फिर नॉट ऑपरेटर भी होता है, ठीक है। तो ये है, तो इस तरह से जो है आपका ये लॉजिकल एक्सप्रेशन हो गया। और कौन सा है हमारा, बिट वाइज ऑपरेशन ना, बिट वाइज एक्सप्रेशन क्या होते हैं ना। देखो अगर आपके इस तरह का सिंबल यूज हो रहा है ना ये वाला, तो आप समझ लो कि आपका जो है बिट वाइज एक्सप्रेशन है ना। वो बिट वाइज में क्या होता है, देखो अभी हमने क्या बताया कि अगर आपने जैसे कि एक्स को इंटीजर है, अगर आपने ये यूज करा ना, एक आपका एक्स को इंटीजर है फिर आपने ये यूज करा, तो ये जो होते हैं आपके बिट वाइज एक्सप्रेशन कहलाते हैं, ठीक है। ये वाले अब ये सी इन सी आउट वाले आपको ऑपरेटर्स लग रहे होंगे ना, ये वाला हो गया आपका इंसर्शन ऑपरेटर, ये आपका हो गया एक्सप्रेशन ऑपरेटर, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो इंसर्शन और एक्सट्रैक्शन, जो आपका इंसर्शन और एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर है उसकी तरह वर्क नहीं कर रहे ना, यहाँ पर ये बिटवाइज ऑपरेटर्स की वर्क तरह वर्क कर रहे हैं ना। तो देखो सेम सिंबल है लेकिन नाम अलग अलग है दोनों जगह ना, वहां पर ये जो होता है वहां पर उसको बोलते हैं इंसर्शन ऑपरेटर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये है इंसर्शन ऑपरेटर नहीं है, ये दोनों चीजें अलग अलग है ना। तो सेम ही ऑपरेटर है लेकिन जहां पर यूज होता है वहां पर उसका नाम अलग हो जाता है। सी इनके साथ यूज करेंगे तो इसको इंसर्शन ऑपरेटर बोलेंगे, लेकिन सी इनके साथ नहीं है तो इसको बोलेंगे बिटवाइज शिफ्ट ऑपरेटर ना, लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर हो गया ना,
ये कि लेफ्ट में शिफ्ट करेगा सारी बिट्स को, और ये जो है सारा सारी बिट्स को राइट में। कैसी कौन सी बिट्स क्या बिट्स, देखो एक्स जो है सपोज आपका एक इंटीजर है जिसकी 2 बाइट है, 2 बाइट का मतलब हो गया आपका 16 बिट, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, ठीक है। अब देखो अगर मान लो कि एक्स की वैल्यू जो है मेरे पास 5 है ना, एक्स की वैल्यू मेरे पास 5 है, तो ये नंबर कैसे स्टोर होगा, 16 बिट्स होती है, एक्स एक्स की साइज 2 बाइट है, तो ये नंबर स्टोर कैसे होगा, नंबर कैसे स्टोर होता है आपका, इसका बिट रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, देखो बाइनरी में इसको कन्वर्ट करते हैं ना, तो बाइनरी जो नंबर होता है वो स्टोर होता है यहाँ पर। अब देखो 101 क्या होता है इसका, ये 4 है ये 1 है, तो इसका जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन क्या होता है 101, तो ये जो नंबर है इस तरह से स्टोर होता है, बाकी जो सारे हैं आपके 0 हैं, ठीक है इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर भी कई बार क्या होता है कि साइंड और अनसाइंड वाला कॉन्सेप्ट आ जाता है ना अपना, कि साइंड है तो इसको रिजर्व कर लेते हैं, ठीक है, नहीं है तो नहीं करेंगे, तो वो अलग चीज है ना, उसको छोड़ दो। तो अब लास्ट बिट में कुछ कंफ्यूजन होता है, कई बार क्या होता है कि साइंड होता है, साइंड होता है तो आपका जो है इसको वैसे रिजर्व कर लेते हैं, अनसाइंड है तो आपका ये भी 0 ही आ जाएगा, अगर अनसाइंड इंटीजर है तो यहाँ पर भी 0 आ जाएगा, और साइंड है तो फिर इसको रिजर्व कर लेते हैं साइन के लिए, ठीक है। तो देखो तो इस तरह से जो ये आपका 5 जो है इस तरह से स्टोर होता है, 101 जो उसका बाइनरी नंबर होता है। अब अगर मैं ये एक्सप्रेशन यूज करूंगा कि एक्स जो है आपका शिफ्ट हो जाए 2 में, तो क्या होगा, तो आपका क्या होगा कि ये सारी बिट्स इस तरफ शिफ्ट होती चली जाएगी, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका 0 0 आ जाएगा और 101 आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, और ये सब आपके 0 0 ही होती चली जाएगी। तो ये जो है आपने कर दिया शिफ्ट, इसको लेफ्ट शिफ्ट कर दिया ना 2 बिट से, इसका मतलब है क्या कि 2 बिट से आपने लेफ्ट शिफ्ट कर दिया, और अगर इसको वापस अगर मैं ये कर दूंगा तो वापस मेरे पास जो है 2 बिट से राइट शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ 0 0 और 101, ठीक है, तो ये 2 बिट से जो है राइट शिफ्ट में हो गया, ठीक है। तो बिट वाइज शिफ्ट ऑपरेटर्स बोलते हैं ना, बिट वाइज शिफ्ट ऑपरेटर्स, तो ये बिट्स को शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो इससे बहुत यूज आता है ना इसका, बहुत अच्छे से यूज आता है इसका, लेकिन अभी हमारे है नहीं इतनी सारी बातें तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब देखो अब स्पेशल असाइनमेंट एक्सप्रेशन आ गए ना, एक तो हो गया आपका चेंड असाइनमेंट, अब स्पेशल असाइनमेंट में आपका आ गया चेंड असाइनमेंट क्या होता है। चेंड असाइनमेंट देखो क्या होता है कि आपने क्या करा, एक्स इक्वल टू वाई इक्वल टू 2, ठीक है, तो ये जो है आपका चेंड असाइनमेंट हो गया ना। इसमें क्या होता है, 2 की वैल्यू वाई में चली जाती है पहले, फिर वाई की वैल्यू एक्स में चली जाती है, ठीक है, ऐसे होता है। अब देखो इसका मतलब ही ये हो गया कि आपने लिखा है एक्स इक्वल टू 2 एंड वाई इक्वल टू 2, है ना। अब इसी असाइनमेंट को अगर ऐसे कंबाइंड करके मैं लिख देता हूं तो ये आपका ऐसे हो जाता है, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, चेंड असाइनमेंट ना, चेनिंग बोलते हैं, चेन की तरह बनती चली जाती है श्रृंखला, है ना, जैसे ये चेन बनाई ना मैंने इधर से उधर। तो अगर इसको मैं थोड़ा और लंबा लिखूं ऐसे, एक्स इक्वल टू वाई इक्वल टू जेड इज इक्वल टू पी इज इक्वल टू 2, तो होगा क्या, 2 की वैल्यू पी में चली जाएगी, है ना, पी की वैल्यू 2 हो जाएगी, जेड की वैल्यू जो पी की वैल्यू वो हो जाएगी, इसकी वैल्यू वो हो जाएगी, तो सबकी वैल्यू जो है 2 हो जाएगी, x इक्वल टू 2 भी हो जाएगा, y इक्वल टू भी 2 हो जाएगा, z भी 2 हो जाएगा, p भी 2 हो जाएगा, ठीक है। तो इन चारों को मैंने कंबाइंड करके ऐसे लिख दिया, चेनिंग बना दी ना, देखो ये चेन बन रही ना इधर से उधर चेन, तो इसलिए बोलते हैं इसको चेनिंग असाइनमेंट ऑपरेटर, ठीक है, चेन्स, है ना, चेन्ड असाइनमेंट ऑपरेटर हो गया। अब और क्या है आपका, एम्बेडेड असाइनमेंट क्या होता है, देखो एम्बेडेड असाइनमेंट क्या होता है आपका, एम्बेड करना मतलब समझते हो ना, किसी को किसी चीज के अंदर डाल देना, तो एम्बेडेड करके आ जाती है वो चीज, है ना। तो देखो अगर मैंने लिखा x इक्वल टू y इक्वल टू 10 इस तरह से ना, और ये कर दिया 2, तो ये जो चीज है मैंने एक एम्बेड कर दिया एक एक्सप्रेशन ना, तो इसको बोलते हैं आपका एम्बेडेड एक्सप्रेशन, ठीक है, ये है ना। जनरली होना क्या चाहिए, ये खुद ही आपने एक्सप्रेशन के अंदर कोई दूसरा एक्सप्रेशन डाल दिया तो उसको बोलते हैं आपका एम्बेडेड एक्सप्रेशन, है ना, एक ही एक्सप्रेशन के अंदर आपने दूसरा एक्सप्रेशन डाल दिया। तो इसका रिजल्ट क्या होता है, इसका रिजल्ट भी देखो वही चीज होता है, y में 10 चली जाएगी और y की वैल्यू जो है यहाँ पर आ जाएगी, तो y की वैल्यू तो देखो 10 हो जाएगी ना, y की वैल्यू 10 हो गई, x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू y की वैल्यू 10 प्लस 2, तो x की वैल्यू 12 हो जाएगी, y की वैल्यू 10 हो जाएगी, ठीक है, ये होता है, ठीक है, नोट कर लो। अब देखो आता है कंबाइंड कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर क्या होता है ना, कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर क्या होता है, देखो कंपाउंड असाइनमेंट क्या होता है, देखो आपने लिखा x इज इक्वल टू x प्लस 5, है ना, इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं x प्लस इज इक्वल टू 5। अब देखो आपको एक x नहीं लिखना पड़ा ना इसलिए, है ना, तो इस तरह से क्या होता है कि शॉर्ट हैंड ऑपरेटर्स बोलते हैं इन सभी को। कौन कौन से होते हैं देखो, ये एक तो होता है आपका प्लस इक्वल टू, एक होता है माइनस इक्वल टू, एक होता है मल्टीप्लीकेशन इक्वल टू, एक होता है डिविजन इक्वल टू, ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं ना, तो ये सारे जो है आप इनको बोलते हैं शॉर्ट हैंड ऑपरेटर, ठीक है,
शॉर्ट हैंड ऑपरेटर्स बोलते हैं, ठीक है। तो आप जब भी ऐसा लिख रहे हो तो इसकी जगह ऐसा लिख सकते हो, ठीक है। तो जब भी आप ऐसा लिख रहे हो तो ऐसा लिख सकते हो, जैसे कि आपके पास कोई वेरिएबल है, आपने लिखा टोटल माइनस 100 है ना, ऐसे लिख दिया। तो आप इसकी जगह क्या लिख सकते हो, इसकी जगह यू कैन राइट लाइक दैट टोटल माइनस इक्वल टू 100, ठीक है। तो ये दोनों जो है सेम चीज है, टोटल इज इक्वल टू टोटल माइनस 100 विच इज एग्जैक्टली इक्वल टू टोटल माइनस इक्वल टू 100, ओके। इसको बोलते हैं हम कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर और शॉर्ट हैंड ऑपरेटर, ठीक है। ये हो गया आपका, बस ये कंप्लीट ही हो गया। फिर उसके बाद देखो आपका आ जाते हैं ऑपरेटर प्रिसिडेंस और एसोसिएटिविटी क्या होती है ना, अब वो आ जाते हैं कि ऑपरेटर प्रिसिडेंस क्या होता है और ऑपरेटर एसोसिएटिविटी क्या होती है। देखो देखो आपने बॉर्ड मास का रूल पढ़ा होगा ना, बॉर्ड मास मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा, बॉर्ड मास, ठीक है, BODMAS, ठीक है, ये रूल पढ़ा होगा ना, वी बॉर्ड मास होता है ना, इसमें क्या होता है विनकुलम सबसे पहले होता है, फिर आपका ब्रैकेट आता है, ठीक है, फिर ऑफ आ गया, फिर आपका डिवीजन आ गया, फिर मल्टी, तो बाकी सब भी नहीं तो ये सारा, तो देखो देखो मतलब सबसे ज्यादा ये जाला आपका क्या है डिवीजन, ये आपका क्या है मल्टीप्लीकेशन, है ना, ये आपका हो गया आपका एडिशन और ये आपका हो गया सब्सट्रैक्शन। तो अगर किसी एक्सप्रेशन में ये चारों ऑपरेटर्स यूज हुए हैं तो सबसे पहले जो है डिवीजन सॉल्व होता है और फिर आपका मल्टीप्लीकेशन होता है, फिर प्लस होता है, ये बॉर्ड मास का रूल होता है ना, मैथमेटिक्स का बहुत बेसिक रूल है ना, 9th-10th में पढ़ा ही होगा, उससे पहले भी पढ़ा होगा। तो देखो अगर मेरे पास कोई एक्सप्रेशन है ऐसा, मैंने लिखा हुआ है 2 + 2 / 3, है ना, ऐसा लिखा हुआ है, तो इनमें से देखो 2 + 2 = 4/3 होगा या फिर 2 + 2/3 की जगह चलो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर आपका 4, है ना, या फिर और कुछ लिखूँ इसमें ताकि वैल्यू बन जाए ऐसी, है ना। अब देखो ये वाला लिख देता हूँ मैं, जैसे 2 + 5/2 है, तो अब इसके दो रास्ते हैं होने के, या तो मैं लिखूं 7/2 इसको कि 5 और 2 को ऐड कर दूं, है ना, या तो ऐसे कर दूं, या फिर 5/2 कर दूं और 2 प्लस इसको कर दूं 2.5, है ना, ऐसे कर दूं। तो देखो दोनों में से कौन सा जो है पहले करना है मेरे को, है ना, तो दो रास्ते हैं इसको करने के। तो क्या होता है कि ये वाला अगर इसकी प्रिसिडेंस ज्यादा है ना ये वाला, तो डिविजन जो है पहले आता है, तो इसका मतलब ये वाला पहले सॉल्व होगा और फिर जो है फिर आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है। इस स्टेप पर ना जाकर हम इस स्टेप पर जाते हैं, ठीक है, पहले जो है डिवीजन सॉल्व होता है, तो ये प्रिसिडेंस ही होती है ना। अब मैंने कोई एक्सप्रेशन लगाया, उसमें मैंने प्लस भी यूज करा हुआ है, डिवीजन भी यूज करा हुआ है, ऐसे बहुत सारे ऑपरेटर्स यूज करे हुए हैं, तो सबसे पहले कौन सा ऑपरेटर जो है सॉल्व होगा वही उसकी प्रिसिडेंस होती है, जिसकी जितनी ज्यादा प्रिसिडेंस होती है वो सबसे पहले होता है। तो यहाँ प्रिसिडेंस सबकी ज्यादा किसकी है, डिवीजन की सबसे ज्यादा है, और फिर आपका मल्टीप्लीकेशन है, फिर आपका एडिशन और सब्सट्रैक्शन, ठीक है, ये होता है। अब देखो इसमें भी दो चीजें होती है, इसमें भी दो चीजें क्या होती है कि अगर आपके सेम ही ऑपरेटर बार बार यूज हो रहा है, ठीक है, जैसे मैंने लिखा 2 + 2 + 2 + 2, ठीक है, तो ये सॉल्व कैसे होगा कि पहले ये वाला प्लस सॉल्व होगा, ये वाला होगा या ये वाला सॉल्व होगा, ना, तो मतलब ये वाला प्लस पहले सॉल्व होगा या फिर ये वाला प्लस सॉल्व होगा या फिर बीच वाला प्लस सॉल्व होगा, ना, तो कंफ्यूजन हो जाता है ना, हमको तो लग रहा है कि रिजल्ट तो एक ही आएगा, लेकिन हमने देखा था ना अभी फ्लोटिंग पॉइंट के केस में कि वो उसको इंटीजर कन्वर्ट कर देता है, तो रिजल्ट सेम नहीं आता हमेशा, ठीक है। अब प्रीवियस एग्जांपल को ही देख लो, तो प्रीवियस में ही सॉल्व आपका जो है, हमने जो अभी लिया था 2.5 की जगह हम एग्जैक्टली में 2 लिखेंगे वहां पर, क्योंकि वो दोनों इंटीजर्स थे, ठीक है, तो रिजल्ट आपका अलग अलग आएगा कंप्यूटर में। और फिर एक मेथड भी होता है कि कंप्यूटर को किस तरह से करना है ना, हम तो कैसे भी कर लेते हैं, लेकिन कंप्यूटर को एक प्रॉपर मेथड चाहिए होता है, एक प्रॉपर डायरेक्शन चाहिए होती है कि मेरे को इधर से जाना होगा कि मेरे को इधर से जाना होगा। कंप्यूटर को हम प्रॉपर इंस्ट्रक्शन देते हैं ना, ऐसे नहीं होता कि वो कभी इधर से उठा ले रैंडम, कुछ नहीं होता, एक एल्गोरिथम होता है सेट, तो कंप्यूटर को बताना पड़ता है कि पहले ये वाला प्लस करना है या ये वाला या फिर ये वाला। तो वो जो आती है आपकी एसोसिएटिविटी बोलते हैं उसको, कि जब सेम ही ऑपरेटर्स होते हैं तो एसोसिएटिविटी होती है। तो दो चीजें होगी, एक प्रेसिडेंस हो गया आपका, एक एसोसिएटिविटी होगी। प्रेसिडेंस क्या होता है, जब अलग अलग ऑपरेटर्स होते हैं तो अलग अलग ऑपरेटर्स में जो ऑपरेटर सबसे हाई प्रेसिडेंस ही रखता है वो पहले सॉल्व होता है। लेकिन अगर सारे ऑपरेटर सेम ही हैं, जैसे ये प्लस प्लस हैं, तो अब इसमें तो क्या प्रेसिडेंस ही, सबकी सेम ही प्रायोरिटी है ना, सबकी जो है प्रायोरिटी सेम ही है, सबकी प्रेसिडेंस सेम है, तो इसमें क्या होता है कि एसोसिएटिविटी का रूल होता है। जनरली क्या होता है, जनरली जो भी आपकी एसोसिएटिविटी होती है वो होती है लेफ्ट टू राइट, तो मतलब पहले लेफ्ट वाला सॉल्व होगा फिर धीरे धीरे हम राइट की तरफ चलेंगे, तो पहले ये दोनों सॉल्व होंगे, फिर 4 + 2 हो जाएगा, प्लस 2 हो जाएगा तो फिर ये दोनों सॉल्व होंगे, फिर 6 + 2 हो जाएगा तो फिर ये दोनों सॉल्व होंगे ना, तो शुरू से लेफ्ट से राइट में। एंड ही हो गया हमारा तो यार लेक्चर ही।